काफ़ी ज़्यादा लोग कमेंट कर रहे थे कि आपकी फ़िटनेस का राज क्या है। और ये सारा वर्कआउट करने के बाद आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी और एनर्जी मिलेगी फूड से, और फूड आपका ऐसा होना चाहिए। वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। आई होप आप सब अच्छे होंगे। काफ़ी ज़्यादा लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि आपकी फ़िटनेस का राज क्या है। किसी ने नहीं पूछा, लेकिन मैं तो बताऊंगा ना। तो आज मैं जो आप एक्टिविटी करूंगा आप मुझे फॉलो कीजिएगा और आई होप आपको फिट रहेंगे मेरी तरह। इसमें सबसे पहले आता है रनिंग एंड जॉगिंग। रनिंग एंड जॉगिंग जो है वो हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है और ये आपको बहुत ज़्यादा फिट रखती है और आपके मसल को स्ट्रेंथ देती है और आपका जो वेट है वो मुतवाज़न रहता है, यानी हेल्थी वेट रहता है आपका, और आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ों से बचाते भी है, जस्ट लाइक हाइपरटेंशन, स्ट्रोक जैसी बीमारियों से आपको बचाता है। ब्लड सर्कुलेशन पूरी बॉडी में इक्वली स्प्रेड होता है। सो ये काफ़ी जॉगिंग और रनिंग जो है ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज करेंगे वेट लूज करने के लिए और एक्टिव रहने के लिए। ओके, लेट मी शो यू। ये सारा वर्कआउट करने के बाद आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी और एनर्जी मिलेगी फूड से, और फूड आपका ऐसा होना चाहिए जो आपको फुल एनर्जी दे। ओके, चीयर्स।